सभी को गुड मॉर्निंग टू वन एंड ऑल. दो द कोविड 19 आई एम ऑडिबल प्रॉपरली? यस सर. यस. दो द कोविड 19 हैज सीवियरली इंपैक्टेड द आर्टिस्टिक कम्युनिटी, द स्पिरिट ऑफ ह्यूमन कनेक्शन एंड अपलिफ्टमेंट थ्रू आर्ट्स रिमेन स्ट्रॉन्गर देन एवर. Art is a form of healing and recovery and provides solace and therapy during times of stress. It helps safeguard mental and spiritual health and reduce barriers between people, cultures, and languages. During the extended lockdown, billions of citizens around the world themselves have become amateur artists by sharing videos of their creative works, ranging from cooking and dancing to drawings and crafts. On behalf of Shri Vaishnav Vidyapeeth Vishwavidyalaya Indore, I, Ruchi Agrawal, feel privileged to welcome all the distinguished guests, dignitaries, faculty members, and participants to the virtual session of Kalakriti 4 online poster competition on the topic Life Before and During COVID-19. Respected Vice Chancellor Honorable Shri Vaishnav Vidyapeeth Vishwavidyalaya, Dr. Upinder Dhar sir, respected Dean Ma'am, Faculty of Doctoral Studies and Research at Shri Vaishnav Vidyapeeth Vishwavidyalaya Indore, Convener Kalakriti are unable to join us due to some unavoidable circumstances. Now I invite Dr. Anu Kande, Assistant Professor at Shri Vaishnav Vidyapeeth Vishwavidyalaya, Coordinator Kalakriti, for virtual lamp lighting, followed by her opening remarks. Over to you, ma'am. Thank you, Ruchi ma'am. Honorable jury members, Shri Sunil Shuklaji, documentary filmmaker, poet, and art activist, founder, Art Design Forum. Shri Amit Kalaji, world-renowned artist, recipient of fellowship from Ministry of Culture, and founder, Ramta Drik. Mrs. Diana Tomaji, Head Art Department, Army School, Bhopal. Heads of institutes, heads of departments, section officers, faculty members, students, and participants. On behalf of Honorable Vice Chancellor Dr. Upinder Dhar and respected Dr. Santosh Dhar, Dean Faculty of Doctoral Studies and Research, Shri Vaishnav Vidyapeeth Vishwavidyalaya Indore, I, Dr. Anu Kande, welcome you all to Kalakriti 4. These times of pandemic are testing times. Lives of all people across the world have been affected by the COVID-19 breakout. Crisis reflect upon the time and existence. In a sincere search for answers related to our existence, this makes me recall a piece of writing by a very famous artist and visionary that we all know, Sri J. Swaminathan. He has written a lot about time in relation to being, time in relation to art. The famous shloka from Ishavad Se Upanishad, it brings forth an antithesis to the concept of historical time. We have all heard this shloka, Om Purnamida, Purnamidam, Purnat, Purnamudachyate, Purnasya, Purnamadaya, Purnameva Vashishyate. But more than hearing this shloka, we need to understand the depth of meaning that our Upanishads and our culture gives us. The whole, it means the whole is that, the whole is all this. The whole gives forth to the whole, and take the whole from the whole, what remains is it means the complete. So Adi Anant, as we've seen, only in its own infinite manifestations, which each is unique, and still it is a manifestation of the same Adi Anant. As the notion of reality, Adi Anant does not allow any progression. All manifestations of this Adi Anant are washed with infinite simultaneity. While the Adi Anant expresses itself as simultaneous manifestations in the inner circuit, so to speak, the uniqueness of the manifestations lead us to the notion of timelessness. It also leads us to the notion of timelessness in art. The notion of timelessness in art has to be accepted, for who can otherwise be able to respond to the art of the past?
this timelessness may be acquainted with the unknowable. As Jung also says, he's a famous psychologist and psychiatric and researcher, any reaction to stimulus may be casually explained, but the creative act, so antithesis of mere action, will forever make man be confused and think about understanding. It can only be described in manifestation. It can be obscurely sensed, but never completely grasped, never completely understood. Is this not the reason why we are drawn again and again towards works of art made in the past or made in the present? The very notion of time, however, implies a sequence. It is a progression. Because if we are aware of the artistic achievements of great civilizations in the past or of prehistoric man, they in turn were not aware of what we know because of their solution, both in time and in space. Historically speaking, this would result, therefore, that though we may read the past, but we cannot anticipate the future. Is this in the sense that there is an irreversible progression in time? In art, however, the past, it lives with us and in this present. As our presence in time vanishes, the art still remains. So time has eluded this progression of itself. And in art, this progression of time, it becomes haywire. How and where can we root this concept of timelessness? What is it that is timeless, that which will forever elude human beings? Is this the so-called substratum? To explain this, we can consider reality as a continuous present. This leads us again back to the omnipotent mantra, which is anadi anant, that which has no beginning and no end. Not only in a linear, but in an all-pervading sense. Here, in this matrix of infinity, reality neither begins nor ends. The notion of infinity as reality, therefore, is not only that of a matrix without a beginning and an end in all-pervading sense, it is also one of infinite change, for that which is static has to be finite. This philosophical concept of anadi anant as an infinite matrix can be taken to be the arena in which time at the secondary level operates, time as history. The notion of historical time is an empirical notion, an elusive scaffolding shutting our minds of the impossibility of arriving at a beginning. We keep probing into the past, and from the point of our arrival in it, we start building up a progression. The progression being history, the history of the earth, the history of the birth of life on this earth, the history of evolution of the species, the history of man in the development and dissolutions of civilizations. Historical time, as operating in human cultures, places us in an asymmetrical order, the progression of the order being dependent on the evolution of technology from lower to higher levels of efficiency in exploiting both the non-renewable and the renewable resources. Now we are here again in time, and we are witnessing art which has the timeless quality. Kalakriti is an annual art event organized by Sri Vaishnav Vidyapeeth Vishwavidyalaya. In 2018, Kalakriti marked the beginning of Sri Vaishnav Vidyapeeth Vishwavidyalaya's endeavor to motivate and acknowledge the creative pursuits and talents of students from all walks of life and disciplines. In lieu of this, Kalakriti 4 is being organized today. We have been organizing Kalakriti every year since 2018,
and today Kalakriti 4 marks the continuance of Sri Vaishnav Vidyapeeth Vishwavidyalaya's endeavor to motivate and acknowledge the creative pursuits and talents of students from all walks of life and discipline. Kalakriti is an annual event, and this year with the online Kalakriti, we have received entries from a very broad variety of cities and locations, and we have entries from the north, we have from Punjab, from Delhi, and from south as well, apart from our own belt. So this time Kalakriti has broadened its horizon by going online, and I welcome you all on behalf of Sri Vaishnav Vidyapeeth Vishwavidyalaya, Sri Vaishnav Institute of Fine Arts, to Kalakriti 4. We will be having this annual event each year, and it will be organized with added dynamism, creativity, and imagination. Welcome to Kalakriti 4. Thank you, ma'am, for elucidating us all. We have with us today eminent and renowned Sir Sri Sunil Shukla ji. He is a graduate from Film and Television Institute of India, Pune. He is a documentary filmmaker, photographer, communication designer, creative career consultant, teacher, and art activist. He has done more than 150 documentaries, especially on art, culture, and developmental social issues. Some of them are film on Ras Leela of Chhattisgarh, titled Rahas, for Center for Cultural Resources and Training, Ministry of Culture, New Delhi. Ram Ram on Ram Nami Sect for Films Division, Mumbai. He has founded the Art Design Teachers Forum. I now invite him to appraise us with his words and vision. Sunil Shukla, sir. Thank you all. Dr. Anuji, Ruchi ji, Alka ji, Amit ji, Diana ji. Anuji's speech was, Anuji's introduction was amazing, and she has covered all philosophical and aesthetical aspects. So, in fact, I don't have words to say further. I don't need to say anything further. May I request you to kindly allow me to speak in Hindi, if possible? Can I? Because I like to speak Hindi and I feel more comfortable speaking in Hindi. Yes, sir. Bilkul. Sorry, let me switch it down. So, first of all, I would like to congratulate Sri Vaishnav Vidyapeeth Vishwavidyalaya in Indore, because they have conducted a wonderful webinar when Dr. Indraprameet Rai and Prabhakar Kolte ji was there. Usme jo baatein hui hain, bahut sari jo baaton se bahut main prabhavit hua, aur jo unhone baat kari, especially the nurturing people, या जो fine arts जो लोग जानना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, जो बच्चे यहाँ पे सीख रहे हैं, Dr. Indraprameet Rai clearly said कि the institution like this, they are not here people to train like a polytechnic or ITI. This is the technique, this is the do like this, do like this, do like that, whatever the these are the do's, these are the don'ts. बोले ये पूरी nurture करने के लिए है, पूरा आपका thought बढ़ाने के लिए, आपकी जो आर्टिस्टिक फिलॉसफी को डेवलप करने के लिए, एज इंडिविजुअलिटी को बढ़ाने के लिए ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस काम करते हैं, जैसे एमएसयू बड़ौदा है, जैसे शांति निकेतन है भारत में, जैसे जेएनयू है, उसी तरह की दिशा में आप श्री वैष्णव विद्यापीठ विश्वविद्यालय बढ़ चला है। और जो ये जो कलाकृति आपका बहुत अच्छा प्रयास है इस पेंडेमिक के दौरान, और इस दौरान जो बहुत सारे पोस्टर्स आप लोगों ने दिखाए, हम लोगों ने देखे, उसको देख के एक बात जो दो ग्रुप्स में था, तो पहला ग्रुप और दूसरा ग्रुप, जो पहले ग्रुप में तो काफी हद तक एक सी अप्रोच हम लोगों को दिखी, और जो दूसरा जो ग्रुप है उसमें बहुत थॉट्स बहुत बढ़िया तरीके से प्रेजेंट किए। अब जो भी पुरस्कार का चयन हुआ, हम लोगों ने अपने अपने पसंदीदा पेश कर दिए हैं, लेकिन पुरस्कार इज नॉट इम्पॉर्टेंट, द प्राइज इज नॉट एट ऑल इम्पॉर्टेंट, योर अटेम्प्ट इज इम्पॉर्टेंट। और सबसे बड़ी बात है ऐसी चीजों में कि आपको कुछ नया करने की मादा देता है। एक दो जो कुछ जो पोस्टर्स यहाँ पे जो प्रेजेंट किए गए, वो
that was sort of repetition or cliche images they have taken from. तो बेटर है कि उससे हम लोग अवॉइड करना चाहिए. और जो कुछ इमेजेस हैं, हम लोग भी कल बात कर रहे थे, तो इतनी अच्छी तरह से प्रेजेंट किया है आप लोगों ने, बच्चों ने, वो जो है ये बहुत विश्वास दिलाता है कि जिस जो राह आप लोग ने चुनी है, जिस दिशा में आप लोग काम कर रहे हैं, वो परिपक्व और मैच्योर और सफल होने वाली है. तो मैं आप सभी को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ. और एक बात आप लोग बच्चे आप लोग जान लीजिए, जो मुझे फील होता है, बहुत सारे कॉम्पिटिशन जो होते हैं वो जैसे पेंटिंग कॉम्पिटिशन होते हैं तो पोस्टर होते हैं, तो हम लोग क्या करने लगते हैं, पेंटिंग कॉम्पिटिशन में पोस्टर करने लगते हैं, पोस्टर कॉम्पिटिशन में पेंटिंग करने लगते हैं, और या चार्ट बनाने लगते हैं. इसमें भी कुछ लोगों ने चार्ट बनाए हैं, तो हमको इस सब चीजों से थोड़ा सा उबरना चाहिए. और इससे जो आपका फोकस है, हालांकि जो डिजाइन जो है उसमें सभी चीजों का समावेश है, जिसको इट इज कॉल्ड इन इंग्लिश इट इज इंटरमिंगलिंग ऑफ आर्ट, हिंदी में आप कहें तो विविध कलाओं का अंतर गुंफन. और ये अमित जी और बेहतर बता सकते हैं, मैं भी उनको सुनना चाहता हूँ, जानना चाहता हूँ, क्योंकि कला और एस्थेटिक्स जो सौंदर्य है उसके बारे में उनसे बेहतर जो हम लोगों के बीच पर कोई नहीं बात कर सकता. तो अब बारी और सबकी है, और मुझे बहुत खुशी हुई आपसे जुड़ के. और आप लोग, दूसरी सबसे बड़ी जो खुशी की बात है कि आप लोग जिस उत्साह से काम करते हैं, ये जो है आमतौर पर कला संस्थानों में देखने में नहीं मिलता है. तो दिट इज क्वाइट पॉजिटिव, क्वाइट एनर्जेटिक, और आगे जो सबका जो फ्यूचर है, भविष्य है, बहुत अच्छा उज्जवल होने वाला है. तो आई कॉन्ग्रेचुलेट ऑल ऑफ यू, अनु जी, अलका जी, रुचि जी, एंड ऑल ऑफ यू. थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी अपॉर्चुनिटी टू बी अ पार्ट ऑफ दिस कलाकृति. थैंक यू सो मच. थैंक यू सर. इट वॉज अ वेरी एनलाइटनिंग स्पीच. आपने जो बच्चों को गाइडेंस दी है विविध कलाओं के लिए, वो भी सभी आर्टिस्ट को और प्रोत्साहित करेगी. We also have the pleasure to have with us multi-skilled, spirited poet and writer Amit Kalaji. He did his master's in arts and aesthetics from Jawaharlal Nehru University, New Delhi, and studied art history from the National Museum Institute, specializing in ancient Indian art. He received Junior Research Fellowship from Ministry of Culture, Government of India. The first collection of Amitji's poem, होने ना होने से परे, was awarded the prestigious Gyanpeeth Young Poet Award, a national award for emerging poets. He has since published 4 collections, including Shabd Shabd Visarjan, Shabd Kahe Se Adhik, and One Death God, all of which have been critically acclaimed. He had 14 one-man shows and participated in more than 100 shows globally. His poems and drawings are widely published in many contemporary Indian literary journals and magazines. Let us now hear him on the topic aesthetics connotations. Over to you, sir. Amit, sir. I'm audible? Yes, sir. Okay, thank you. Thank you so much, Ruchiji. Thanks to this prestigious institution. And thanks to Anuji and all the faculty members, Vice Chancellor Sahab, thank you so much for inviting me as a judge. And thank you. Thank you, all of you. Since I was asked to say some words, asked to share my views on aesthetic connotations. So it's a broad term. It's a very broad term, and I would like to simplify this entire philosophy of aesthetics. बहुत बहुत बड़ा हो जाता है, बहुत व्यापक हो जाता है. अभी अनु जी ने जो कहा एक इंट्रोडक्टरी में, बहुत सारी बातें कही और बहुत गहरी बातें कही. She said about I just noted some few points. Matrix of infinity. अनु जी, आपने matrix of infinity की बात, आपने you stated the wisdoms of Upanishads about the concept of Purna, Purna Madha, Purna Midam. You also quoted the Jung, Carl Jung की बात आपने कही, cultural evolution बात कही, और आदि अनंत and the concept of time and space की बात. कमाल था जी, यही तो सब कुछ aesthetics है. ये आदि अनंत,
या हम ये कहें कि जुंग क्या सोचते थे, जुंग एक फिलोसोफर थे, एक दार्शनिक थे, साइकोलॉजिस्ट थे, जिनका इस हमारी धरती से बहुत गहरा कनेक्शन था। तो हम एक होलिस्टिक इस पूरे अप्रोच को समझने की कोशिश करेंगे जी, बहुत ही आसान तरीके से। और समझने की क्या कोशिश करेंगे जी, हम सब कुछ ना कुछ एक ये प्रोसेस बेस्ड एक जर्नी होगी हमारी। हमारे उस्ताद, हमारे मेंटर, हमारे टीचर प्रभाकर कोलते, जो कि जेजे कॉलेज के प्रोफेसर रहे बहुत समय तक, और एब्स्ट्रैक्ट आर्ट के इज वन ऑफ द प्रोमिनेंट यू नो एब्स्ट्रैक्ट आर्टिस्ट ऑफ इंडिया, प्रभाकर कोलते साहब। सो कोलते साहब सेड कि आई बिलीव इन द प्रोसेस, कि मैं प्रोसेस में विश्वास करता हूं, एंड प्रोसेस मीन्स द प्रक्रिया। अगर ये जीवन प्रक्रिया सम्मत हो जाता है तो कितना कितना कमाल का हो जाता है। तो ये जो एस्थेटिक्स है, स्पेशली जो इंडियन एस्थेटिक्स है, ये प्रोसेस बेस्ड है। मैं ये भी चाहूंगा कि जिन लोगों को अवार्ड्स मिले हैं उन सबको बहुत बहुत मुबारकबाद, और उनसे ज्यादा मुबारकबाद उनको जिनको अवार्ड नहीं गया है, क्योंकि जिनको नहीं गया है वो उनको असल अवार्ड उनको मिला है। ये तो एक प्रक्रिया है, प्रोसेस है, एक सिस्टम है जिसमें किसी को अवार्ड मिलता है, किसी को अवार्ड किसी का छूट जाता, लेकिन जीवन नहीं। आर्ट एक अलग किस्म की चीज है। अभी सुशील जी ने जो संकेत दिए, वी हैव टू अंडरस्टैंड इट होलिस्टिकली। एक इंटर रिलेटिविटी है, देयर इज अ डीप इंटर रिलेटिविटी। एनर्जी आई फील इज द एसेंस ऑफ ऑल प्रोसेसेस ऑफ द कॉस्मस, एंड ऑल यूजेस ऑफ आर्ट्स आर somehow somewhere ट्राइंग टू डिपिक्ट दैट फॉर्म ऑफ एनर्जी। सो वी ऑल हैव टू कैप्चर दैट एनर्जी इन अवर मीडियम। सिंस यू most of the एसोसिएटेड पीपल आर आर्टिस्ट, पेंटर्स, कमिंग आर्टिस्ट, सो दे ऑल आर डीलिंग विद लाइन, कलर, टेक्सचर, फॉर्म, एलिमेंट। तो ये इन सब के साथ में वो ऊर्जा संप्रेषित होती है। आर्टिस्ट होलिस्टिक होता है। एक पेंटिंग बनाना, एक सीधी लकीर को खींचना, सुंदर सुंदर करना, इट्स नॉट अ आर्ट। आर्टिस्ट होना क्या है वो इंपॉर्टेंट है। और मुझे तो आप सबके वो लियोनार्डो द विंची दिखता है। अनु जी ने अपनी बात को स्वामीनाथन के शब्दों से शुरू की, जे स्वामीनाथन कमाल के आर्टिस्ट थे जी, सोचने वाले आर्टिस्ट थे। आर्टिस्ट एक सोचने विचारने वाला व्यक्ति होता है। तो ये पूरा प्रोसेस हमारे लिए उस सोच विचार की तरफ ले जाने की एक प्रक्रिया है। कॉम्पिटिशन्स तो एक जस्ट एक बहाना होता है, असल यात्रा तो कुछ और ही होती है, जिस पर हम सब चले हैं, हम सब उसके उसके भागीदार बने। और आप लोगों के चित्रों के मार्फत हम तीन लोगों को भी उसमें जुड़ने का, उसमें भागीदार होने का मौका मिला। ये बहुत कमाल की बात थी। सभी पेंटिंग्स एक से एक अल्टीमेट थी, सभी अल्टीमेट थी, क्योंकि चित्रों में कुछ अच्छा होता ही नहीं और कुछ भी बुरा नहीं होता। उन्होंने कहा ना, पूर्ण मद है तो भी पूर्ण है, वो नहीं है तो भी पूर्ण है, वो नहीं होगा तो भी पूर्ण होगा, वो हर हर स्टेज में कंप्लीट है जी। तो इनकम्प्लीटनेस तो वहां पे है ही नहीं। तो कलाएं हमको पूर्ण होना सिखाती है, और हम उस पूर्णता की तरफ आप लोगों के साथ में बड़े हैं, आप लोगों के मार्फत बड़े हैं, आपके चित्रों को देखकर बड़े हैं। ये कमाल का हमारे लिए यही असल एस्थेटिक कैनोटेशन की बात है। पेंटिंग का एक अलग मीनिंग है जी। पेंटिंग इज ऑलवेज अ प्रैक्टिस ऑफ सर्चिंग, यू नो, सर्चिंग द रेलिवेंट मीनिंग ऑफ सेल्फ। ऑल्दो वहां पर कोविड था, मैटर में कोविड ही कोविड था, सब जगह में हमने कोविड को डिपिक्ट किया, लेकिन उसमें आप सबका अपना अपना सेल्फ था, आपने अपने सेल्फ को उसमें कहीं ना कहीं जोड़ा। तो ये एक कमाल की चीज थी, ये एक कमाल का उसमें विजडम था, उसमें एक इंडिविजुअलिटी थी। हर पेंटिंग एक दूसरे से अलग है, सब्जेक्ट एक है, लेकिन उसकी अंदर उसकी एक इंटीग्रिटी दिखाई दे रही। उस इंटीग्रिटी को हम देखकर एंजॉय कर पा रहे हैं, उसको हम परसीव कर पा रहे हैं अपने अपने तरीके से। तो ये कमाल की चीज थी जो हम लोगों ने आपकी पेंटिंग से सीखी, वो इंडिविजुअलिटी। तो उस इंडिविजुअलिटी को बरकरार रखना है।
इमिटेशन एंड इमेजिनेशन, इन दोनों के बीच के जो अंतर संबंध क्या होते हैं, क्या इनके बीच के डिफरेंसेस हैं, ये हम सब तलाशें, ये हम सब उसको उसकी उसकी खोज करें. मीनिंग ऑफ मैनिफेस्टेशन एंड मैन्युफैक्चरिंग. दिस एंटायर वर्ल्ड, यू नो, दिस एंटायर वर्ल्ड पुशिंग यू, इट पुश यू टूवर्ड्स टू मेक समथिंग, टू मैन्युफैक्चर समथिंग, बट वी ऑल हैव टू मैनिफेस्ट. मैनिफेस्टेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, जो जुंग बात करते थे, अनु जी ने जिसका जिक्र किया था. तो एक होलिस्टिकली हम इस पूरी आर्ट की समझ को बनाएं अपने भीतर, एक होलिस्टिकली उस समझ को बनाएं. इन बिटवीन जो सेयर एंड सीन है, जो दिख रहा है और जो देखने वाला है, उसके बीच के जो अंतर संबंध क्या होते हैं, दृग और दृश्य के बीच की क्या क्या उन दोनों के बीच में कौन सी परिभाषाएं गढ़ी जाती है. तो ये सारी जर्नी है जी, ये सारी जर्नी. और एक कलाकृति से, 10 साल की कलाकृति से, एक जीवन की कलाकृति से जी कुछ भी नहीं, ये तो कंटिन्यूस प्रोसेस है. ये एक ऐसी नदी है जिसकी हर लहर एक नया नई लहर बनती है. हर लहर के अंदर एक एक, एक समंदर छिपा है, हर बीच के अंदर एक पूरा कॉस्मस छिपा है. So art gives you that you know opportunity to connect with the cosmos. तो ये सब चीजों के साथ में आप आगे बढ़ेंगे, आप चीजों को ढूंढेंगे, आप देखेंगे, समझेंगे और जानने की कोशिश करेंगे. और अपने आप को आपको खोजना है जी चित्र के अंदर. कुछ भी नहीं होता है ये फर्स्ट सेकेंड थर्ड, ये तो ठीक है, हम एक एक इसके बहाने हम लोग सब जुटे एक जगह. उनको मुबारक है जिनके चित्र प्रथम आए हैं, उनको मुबारकबाद है, आपने बहुत मेहनत की. लेकिन उनको भी मुबारकबाद है जिन्होंने कुछ किया, जिन्होंने रंगों की संगति. रंग कमाल के होते हैं, रंग जो है वो धोखा नहीं देते. गलत कहा किसी ने कि रंग धोखा देते हैं. शब्द पहले या रंग क्या कहते, चीजें रंग बदलती हैं, इंसान रंग बदलता है, रंग अपना रंग कभी नहीं बदलता. तो मेरी तो यही गुजारिश है सबसे, ये प्रार्थना है कि आप रंगों की हमेशा संगति करें और नए तरीके से अपने आप को आप एक्सप्लोर करिए. बहुत सारे चित्र बनाइए, बहुत सारे रंगों में गोते लगाइए, अलग अलग फॉर्म्स को मैनिफेस्ट करने की कोशिश कीजिए, अलग अलग नाम रूपों में अपने आप को खोजिए. कबीर कहते हैं ना कि हम न मरही संसारा, हमको मिला जिलावन हारा. तो ये रंग, ये रेखाएं, ये आकृतियां, फॉर्म्स, ये एलिमेंट्स, ये टेक्सचर्स, ये सब हमारा जिलावन हारा है. और उस जिलावन हारे को हमको उसकी संगति करनी. हर रोज खुद को हमको तोड़ना है रेखाओं के मार्फत, फॉर्म्स के मार्फत, और हर रोज अपने आप को गढ़ना है. हर दिन चमत्कार होता है. पेंसिल से जब लाइन निकलती है, रेखा निकलती है एक पेंसिल के अंदर से, वो चमत्कार है. माटी में से कोई फॉर्म क्रिएट होता है, फॉर्म इमर्ज होता है, वो एक चमत्कार है. हर दिन हम एक नया सवेरा देखते हैं, एक नई दुनिया को देखते हैं तरोताजगी के साथ में, वो एक चमत्कार है. शाम को ये रात आती है, मतलब जब दिन ढलता है, वो अंधेरा आता है, वो काला रंग एक चमत्कार है. तो इन चमत्कारों के साथ में हम सभी अपनी जर्नी को आगे बढ़ाएं. और सब बड़े आर्टिस्ट हैं. ये ऐसा नहीं होता कि कोई आर्टिस्ट बेस्ट होता है. इंटेंसिटी का अंतर होता है. एक सर्किल है, इमेजिन जस्ट एक सर्किल होता है. सर्किल चाहे 3 इंच का हो या 300 किलोमीटर का, सर्किल सर्किल ही होता है, वो कंप्लीट होता है. बस इंटेंसिटी में एक फर्क होता है. आर्टिस्ट जो है, अच्छे आर्टिस्ट की इंटेंसिटी ज्यादा होती है, जो कि बढ़ सकती है, प्रैक्टिस से बढ़ती है. अभ्यासन भेदन करे आवागमन न हो, अभ्यास से आवागमन से मुक्ति होती है. तो कला तो क्या चीज है. तो कलाएं जो है वो हमको बहुत बहुत अलग अलग है ना, अलग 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 दृश्यावलोकन करो, चीजें दिखाती, अनुभव करवाती. तो एस्थेटिक्स, असल एस्थेटिक्स तो अनुभूति है, अनुभूति की अभिव्यक्ति है. रविंद्र शर्मा जी कहते थे, बहुत बड़े स्कल्प्टर थे. कलाएं जो एस्थेटिक्स क्या है जी, कि अनुभूति की अभिव्यक्ति है. तो ये अनुभूति जो हम करते हैं, जो हमने अनुभव किया, उसको अभिव्यक्त करना है. और सबसे इंपॉर्टेंट सभी स्टूडेंट्स के लिए ये है जी, कि भूलना सीखना है. जो हमने जाना उसको भूलना है, उसमें ही सार्थकता है. वही हमारी
हमारी आर्ट का जो एक सबसे बड़ा और सबसे अहम सबब है कि हमें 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 सीखे को भुलाना, ये हमें कोई भी नहीं सिखाता जी। ये हमको खुद को सीखना होगा, अपने आप को बार बार मिटा के बना के सीखना होगा, खुद को भुलाने की प्रक्रिया, तो तब हमारी आर्ट जो है वो असल अर्थों में हमारे सामने आए। तो यही है रुचि जी, मैं इतना ही कहना चाहूंगा और मुझे लगता है समय भी हो गया है। आई थिंक नहीं नहीं आपको सुनना बहुत अच्छा लग रहा है सर, अगर आप और भी बोलना चाहें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो बस मैं यही कहता हूँ जी कि काम करना है, खूब काम करना है, सबको बहुत सारा काम करना है, क्योंकि कलाकार होना अपने आप में एक जिम्मेदारियों भरा सबब है। कलाकार होना ये नहीं है जी कि एक सुंदर सा चित्र बनाना, वो एक रेवोल्यूशनरी होता है, उसके अंदर एक रेवोल्यूशन है, उसके अंदर एक गांधी है, उसके अंदर एक विवेकानंद है, उसके अंदर एक लियोनार्डो दा विंची है, तो उसको हमको एक्सप्लोर करना है। तो ये एक्सप्लोरेशन की एक जर्नी है जो सतत चलती है, निरंतर चलती है। तो बस आप खूब काम करिए जी, खूब काम करिए और नया नया करिए, अपने आप को मैनिफेस्ट करिए, तोड़ तोड़ के करिए, रेखाओं को के साथ में, अलग अलग फॉर्म्स में, अलग अलग मीडियम्स में हमको काम करना है, तब बहुत मजा आएगा। और ऐसा कभी मौका मिलेगा जब ये जो इंस्टीट्यूशन है जिन्होंने ये कराया कलाकृति का आयोजन, हम सब इकट्ठे होंगे और हम सब अपनी चीजों को शेयर करेंगे और एक एक एक, एक हम कहें कि क्रिएटिविटी का एक उत्सव बनाएंगे। हमारा होना ये एक बहुत बड़ा उत्सव है, बहुत बड़ा उत्सव है, तो इसको इसको जानना जरूरी है आर्टिस्ट होने के लिए, तो मुझे ये लगता है। और सबको बहुत मुबारकबाद है जिसने भी पार्टिसिपेट किया, वो जिसने भी शिद्दत और सदाकत से इसमें भाग लिया, उस सबको मुबारकबाद है, उन सभी को मुबारकबाद है। आप सबके काम कमाल के थे जी, वो वही एनर्जी जो है वो हमारे तक आई है और वो उस एनर्जी के का ये हम ये कहें कि उसका उसका ये परिणाम है कि मैं आपसे इस तरह से कनेक्ट हो पा रहा हूँ, क्योंकि आपकी रेखाओं ने, आपके रंगों ने हमें वो सहजता दी, आपसे हमको जोड़ा, तो ऐसा लग रहा है कि वो सारे नाम हमारे सामने हैं, उन सब से हम संवाद कर रहे हैं, एक एक चित्र हमारे सामने। तो ये सभी को मुबारकबाद है, सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन है, और ये आपका बहुत अच्छा एक इनिशिएटिव है जी। सर आपकी आवाज नहीं आ रही है शायद कुछ, अमित सर हमें आर्ट जी हमें हील करता है आर्ट, तो यही यही कहना चाहूंगा रुचि जी। थैंक यू सर, थैंक यू फॉर योर इंटरेस्टिंग एंड स्टिमुलेटिंग वर्ड्स। मुझे लगता है बच्चों ने, सबने, पार्टिसिपेंट्स ने बहुत अप्रिशिएट की होगी आपकी सब तारीफें और आगे भी वो आपको आपकी चीजों से प्रमोट होंगे। नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट लाइवली एंड जेस्टफुल आर्टिस्ट मिस डायना तोमर, हु हैज बीन टीचिंग आर्ट एंड क्राफ्ट एंड सोशल वेलफेयर इन वेरियस इंस्टीट्यूशंस फ्रॉम ऑलमोस्ट अ डिकेड। शी हैज डन अ सोलो शो एंड मोर देन 30 ग्रुप शोज एंड हैज ऑल्सो पार्टिसिपेटेड इन न्यूमरस वर्कशॉप्स एंड कैंप्स। She is skilled in various folk arts from different regions. She has done her masters in drawings and painting and is pursuing BEd. She has professional certification in 3D animation in Autodesk and has also done certification course on 2D digital design in Adobe Photoshop and CorelDRAW. Over to you, Ms. Diana, ma'am. Ruchi, ma'am. हाँ डायना मैम को शायद थोड़ा नेटवर्क इशू है। ओके तो तब तक हम वेट जी मैम। या व्हाट वी कैन डू इज वी कैन अनाउंस द विनर्स एंड देन बाय द टाइम डायना मैम जॉइंस शी कैन डिस्कस हर व्यूज ऑन अबाउट आर्ट एंड अबाउट कलाकृति टू गाइड द पार्टिसिपेंट्स। ठीक है, तो we had a lot of entries and we had a lot of wonderful beautiful artwork and it was very difficult to select one. Hamare senior judges ne bhi kafi sincerely aur bahut soch ke aur bahut criteria se judgment karke ek winner select kiya hai. As Amit ji very correctly said ki
कोशिश करना, आर्ट बनाना, अपने आप को एक्सप्रेस करना, दैट इज मोर इम्पोर्टेंट. पार्टिसिपेशन इज मोर इम्पोर्टेंट. वी हैव वन विनर इन ईच एज ग्रुप. सो आई एम वेरी हैप्पी टू अनाउंस दैट इन एज ग्रुप ऑफ 19 to 21 ईयर्स we had entry from Miss Ramandeep Kaur. I hope she's there. And her artwork has been chosen to be the winner. So I'll share her artwork with you. Very good. So congratulations, Ramandeep. Ramandeep is from Bathinda, Punjab, and she has expressed her feeling and her view of COVID-19, the life before and after and during COVID-19. For the age group 16 to 18 years, we have our winner, Palak Gola. So this is Palak Gola's artwork, and congratulations to the winners and congratulations to all the participants for enthusiastically participating and creating their own personal view of what they felt and what they experienced during the COVID crisis. Over to you, Ruchi. Thank you, ma'am. Congratulations to the winners. मैम अब हम दाना जी का वेट करें, क्या करें बताएं जी. सुनील सर आप कुछ बोलना चाहेंगे, कुछ गाइडेंस देना चाहेंगे? मीनवाइल इफ यू कैन कॉल द विनर्स एंड सम अदर पार्टिसिपेंट्स, दे वांट टू इंटरैक्ट, दे वांट टू आस्क समथिंग, सो लेट इट बी दैट सॉर्ट ऑफ थिंग दैट विल बी. आप दो शब्द बोलिए और तब तक मैं विनर्स को ऑन हमारे पैनल पे बुला लेती हूँ. बिल्कुल. बच्चों ये देखिए, आप लोगों ने जो जैसा अमित जी ने बताया, इतनी बढ़िया बात कही है, और मैं आप सबकी तरफ से एक अमित जी से एक गुजारिश करता हूँ कि एक इवन यस्टरडे वी वर टॉकिंग एंड आई रिक्वेस्टेड अमित जी कि लेट्स हैव अ सेशन, अमित जी का एक सेशन रखा जाए जिसमें कि मैं खुद भी जानना चाहता हूँ कि हाउ टू सी, हिंदी में अपन रखेंगे कि कैसे देखें और क्या देखें. मतलब मैं ईमानदारी से बताऊं कि जब भारत भवन 1982 में 82 में भोपाल में भारत भवन शुरू हुआ, तो हम लोग शुरुआत में जाते थे तो पेंटिंग्स के सामने, कई पेंटिंग्स के, जैसे स्वामीनाथन जी की पेंटिंग्स के सामने, चिड़िया के सामने खड़े हो जाते थे जाके, और समझ में कुछ नहीं आता था, आज भी नहीं आता है, लेकिन हटते नहीं बनता था. मतलब ऐसा सम्मोहित करती थी वो चित्र और कुछ जो शिल्प है, तो वो ऐसे सम्मोहित करते थे कि वहां से बार बार जाके उधर देखते थे. तो एक बार एक शिल्पकार थे बहुत बड़े, उनका नाम मैं यहाँ नहीं लूंगा, अच्छा नहीं लगता, तो वो उनके पास मैंने जाके पूछा कि मैंने बोला सर ये बताइए कि ये शिल्प में है क्या, तो उनने बोला इधर आओ, तो हमने बोला जी, तो उनने बोला हाथ लगाओ, हाथ फेराओ, बोले चिकना है ना, बोले बस ये. तो मुझे बहुत मजा आया, अब मैं याद करता हूं तो मुझे कितना उन्होंने जबरदस्त हमारे जो प्रश्न का उन्होंने कितना जबरदस्त उत्तर दिया कि. तो फिर जो बहुत सारी बातें होती हैं, वो जो फिल्म भी मैंने देखी थी बीबीसी की द वे ऑफ सीइंग, और उस पर कई बात भी होती है, लेकिन अभी भी मुझे लगता है कि एक तो ये है कि जो कहते हैं कि हर पेंटिंग जो है, हर चित्र जो है, हर कलाकृति जो है आपसे संवाद करती है, जिसके मायने आपके लिए अलग अलग हो सकते हैं, हर दर्शक के लिए अलग अलग हो सकते हैं, इसीलिए पेंटर की उपस्थिति या उसका वक्तव्य या उसको एक्सप्लेन करना जरूरी नहीं है कि उसमें क्या है, क्योंकि इतना व्यापक है कि आप कैसे उसको देखते हो, कैसे महसूस करते हो. तो जो अमित जी ने कहा कि अभिव्यक्ति ही एस्थेटिक्स एक तरीके से, तो जो उसकी अभिव्यक्ति के पास आप आंदोलित हो पाते हो, कैसे ट्यूनिंग बन पाती है, मेरे ख्याल से उतना बहुत है, और हर बार हर दर्शक के लिए भी, व्यूअर के लिए भी, हमारे जैसे सामान्य व्यूअर के लिए जरूरी नहीं है उसको एक्सप्लेन करना, और पेंटर के लिए भी जरूरी नहीं है उसको एक्सप्लेन करना.
तो उसका आनंद लेना सबसे महत्वपूर्ण है, क्यों अमित जी? मैं ठीक हूं ना? जी जी सुनील जी, आनंद जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है। इसीलिए शायद शिल्प शास्त्रों में ऐसा बोला गया कि लियते परमानंदे यायत मासा पराका, जो परमानंद को आपको ले जाए तो वो है। इसके लिए बड़ा सुंदर एक और टर्म हमारे दीपक कनल साहब हैं, वो बड़ौदा में एसटी थे, वो हिस्ट्री ऑफ आर्ट के बहुत बड़े प्रोफेसर साहब हैं, तो वो कई बार कोट करते हैं कि ब्रह्मानंद सहोदर। तो कला क्या है जी, के ब्रह्मानंद सहोदर, तो वो आनंद की ही अभिव्यक्ति है। शायद भरत ने नाट्यशास्त्र भी जो लिखा, जिसको हम पंचम वेद कहते हैं, तो दैट इज आल्सो फॉर आनंद के लिए लिखा। या तुलसी जब रामायण लिखते हैं, तो स्टार्टिंग में मैं नहीं कोट कर पा रहा हूँ, लेकिन मैंने अपने उस्तादों से गुरु से सुना कि अपने स्वांत खाए के लिए ये लिख रहा हूँ। और वो सुख क्या है जी, वो आनंद ही है। तो अगर वो पेंटिंग हमको आनंद नहीं देती है, वो उसकी अभिव्यक्ति नहीं देती है, तो वो पेंटिंग का क्या का अर्थ है, मुझे ऐसा लगता है। दूसरा कि जो रस है, रस इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो बहुत सारे लोग सुन, बच्चे भी सुन रहे हैं कि ये बोलने का रस नहीं है बच्चों, ये जो रस है ये अनुभूति का रस है, जो भीतर से आता है, जो इमोशंस से हमारे कनेक्ट। तो ये एक अलग मसौदा है, बड़ी यात्रा है, बहुत कुछ है। तो सबसे इम्पोर्टेंट है खुश रहना, आनंद में, और कृति के साथ में इंटरेक्ट करना। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अभी कुछ दिनों पहले मैं एक यही वेबिनार जो कुछ देखते देखते एक उसमें दिखा, तो उसमें एक मोहतरमा डिजाइनर थी, वो कुछ कह रही थी कि दिस मेनी क्वींस आर आल्सो सॉर्ट ऑफ स्कल्पचर्स। तो मैंने मुझे ये लगा कि मैनिक्विन तो स्कल्पचर अपन मुझे नहीं लगता, क्योंकि वो तो तब देखते हैं जब आपको वो कपड़ा लेना होता है, तब आप उस पर गौर करते हैं, अदरवाइज वो ढेरों लगे रहते हैं, उसको देख के निकल जाते हैं। इट्स अ रिपीटिशन, इट्स अ प्रोडक्ट कि वो एक से बहुत सारे बनते हैं। स्कल्पचर तो वो हुआ ना जो शिल्प हमको रुक के देखने से कोई संवाद करता है हमारे साथ में, उसमें वो मैनिक्विन तो कोई संवाद नहीं करता है। मैनिक्विन के जो ऊपर परिधान है वो संवाद करता है कई बार, यदि आपको वो पसंद आ रहा है तो। और तो ये सबके खैर उनका भी एक सोच है, क्योंकि वो बेचने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं उसको, और हम तो जो है जो कला में जोड़ा जाए तो वो उसको अलग दृष्टिकोण से देखते हैं। क्या आई थिंक रमनदीप आ गई है, रमनदीप जी, अनु जी इनका कैमरा खोलिए, और रमनदीप आ गई है, इनसे आप बात। हाँ, ये ऑनलाइन है बट ये अभी खुद ही अपने आप को अनम्यूट कर पाएंगी। रमनदीप आप हैं वहां पे? डायना जी की तरफ से एक अपोलोजाइज करते हैं हम, डायना जी थोड़ी बिजी हैं, तो एक इमरजेंसी आ गई है इसलिए वो अभी हमें ज्वाइन नहीं कर पाएंगी, पर उनकी शुभकामनाएं हैं सभी पार्टिसिपेंट्स एंड विनर्स के लिए। तो पलक भी हमारे साथ हैं, बट पलक एक मिनट में लॉग इन कर रही हैं। अच्छा, एक बच्ची का सवाल था जो उसमें क्वेश्चन में भी मैंने देखा, तो वो जानना चाहती थी कि कम्युनिकेशन डिजाइन क्या है, है ना? तो मैं बस संक्षेप में आपको बता दूं कि कम्युनिकेशन डिजाइन जो है तो सीधे उससे स्पष्ट है कि ऐसा डिजाइन तैयार करना जो कम्युनिकेट करता हो, मतलब संप्रेषण करता हो। तो और उसको व्यावसायिक तर्क सीधे सीधे देखा जाए तो जो बेचने के लिए इस्तेमाल किया जाता हो वो डिजाइन। तो आपकी कलात्मक उपयोगिता का वो प्रयोग जो बेचने में यूज उपयोग होता हो वो आप कम्युनिकेशन डिजाइन हम उसको कहते हैं। अब वो उसके अलग अलग अप्लाइड आर्ट भी एक तरीके से थोड़ा सा, क्योंकि उसमें भी पर्सुएशन की बात कहते हैं तो वो भी एक तरीके से कम्युनिकेशन डिजाइन ही है। तो कम्युनिकेशन डिजाइन के जो बहुत सारे हिस्से आजकल जो उसमें उपयोग होते हैं, तो कम्युनिकेशन डिजाइन में ग्राफिक डिजाइन एक बहुत महत्वपूर्ण है, पार्ट है उसका, जिसमें कि वो लोगो है, पोस्टर्स है, और जो बहुत सारे आप प्रिंट एड्स वगैरह देखते हैं, फिर फिल्म और एनिमेशन का भी हिस्सा आप कम्युनिकेशन डिजाइन के अंतर्गत पार्ट मान सकते हैं। उसमें बुक डिजाइन भी है आपकी, सब तरह की जो प्रिंट मटेरियल डिजाइन है,
पोस्ट और जो है होर्डिंग्स डिजाइन है, ये सब सारी चीजें कम्युनिकेशन डिजाइन के अंतर्गत आती हैं। तो ब्रॉडर वो मुख्य तौर पे कम्युनिकेशन डिजाइन ये है, और इसमें आप किसी में विशेषज्ञता हासिल करना चाहते हैं तो उसके लिए अलग से आपको अध्ययन और अभ्यास करना पड़ता है। तो आई थिंक मैं नाम भूल गया बच्ची का जिसने पूछा था, शायद आपको कुछ संतुष्टि हुई हो इस जवाब से। अनु मैम, हम रमनदीप हैं अभी ऑनलाइन, आइए रमनदीप। नमस्ते सबको, थैंक यू मैम। हेलो रमनदीप, गुड आफ्टरनून सर। कंग्रेचुलेशंस रमनदीप, बहुत सुंदर काम था आपका जी। थैंक यू मैम। क्या कर रही हैं आप रमनदीप अभी? मैम मैं बीएफए कर रही हूँ, लास्ट ईयर फोर्थ ईयर में हूँ, फ्रॉम अमृतसर। अच्छा अच्छा, अरे वाह, तो अभी इस वक्त आप अमृतसर में हैं? नहीं सर, इस वक्त मैं घर पे आ चुकी हूँ, बठिंडा से बिलोंग करती हूँ, तो क्वारंटीन की वजह से। कॉन्ग्रेचुलेशन रवि, बहुत सुंदर काम किया आपने, आपको बहुत बहुत मुबारकबाद और बहुत बहुत बधाई। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। आपने रमनदीप और काम भी देखे थे जो और लोगों के काम है, वो आप देख पाई थी? नहीं, हाँ जी, जो अभी आपने शो किए थे। अभी तो शायद दो विनर्स वाले देखे थे सर मैंने, बाकी नहीं मैंने देखे। अनु जी, क्या आप पूरे काम दिखा सकते हैं यदि आपको एतराज न हो तो, क्विकली थोड़ा सा? सर हम लोग एक वीडियो बना के यूट्यूब पे डालेंगे। अच्छा अच्छा, ठीक है, बढ़िया, उसमें सब आप देख लेंगे। हाँ जी सर, ठीक है। तो इतनी जो बात अभी हुई, अमित जी ने इतनी सारी बातें कही, आप उससे कुछ इंस्पायर या कुछ प्रभावित हुई आप रमनदीप किसी तरह? यस सर, बिल्कुल। ओके, हाँ जी, चलिए, तो आगे क्या आपका इरादा है सर? आगे तो अभी हमारे साथ पलक भी है अभी ऑनलाइन। जी जी, हाँ रमनदीप आप बता रही थी, आगे क्या आपका? सर आर्ट के फील्ड में आगे कुछ ना कुछ अपना कंट्रीब्यूशन देना है, सोसाइटी के लिए देना है, जिस तरह से मैं देख रही हूँ अभी जो भी हमारा चल रहा है पॉलिटिक्स में या फिर हमारे इधर इकोनॉमी में, मैं चाहती हूँ कि मैं आर्ट के थ्रू इन चीजों को। हेलो, पॉलिटिक्स में क्या कंट्रीब्यूट करेंगे आप आर्ट के लिए? सर वैसे तो मुझे इतनी नॉलेज नहीं है, बट जो मैं अपनी तरफ से फील करती हूँ कि ये चेंजेस होने चाहिए फार्मर्स को लेके या फिर कोई और इश्यूज को लेके। पलक भी है हमारे? हाँ जी, पलक दिस साइड। हाय पलक। हाँ जी मैम, कैमरा खोलिए बेटा। ओके सर। Congratulations पलक। थैंक यू मैम। Congratulations पलक, कहाँ की हैं आप? दिल्ली से सर। क्या कर रही हैं? सर आई एम बीएफए कर रही हूँ एंट्रेंस के लिए प्रिपरेशन। बीएफए एंट्रेंस के लिए? एंट्रेंस प्रिपरेशन, कॉलेज ऑफ आर्ट। अच्छा, तो उसमें अभी कॉलेज ऑफ आर्ट का तो रिजल्ट आ गया? यस सर, नहीं हुआ क्योंकि थ्योरी पे था, मैंने पूरे साल प्रैक्टिकल किया था सर, थोड़ा रह गया। ये भी देखिए बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है, ये मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जो इससे प्रभावित हुए हैं, और मैं इसके बारे में लिख भी रहा हूँ। अमित जी आप भी कहीं पे उठाइए कि ये तो उस तरह की जैसे तमाशा हुआ है कि जैसे कोई धावक है वो दौड़ने की प्रैक्टिस कर रहा हो या तैराक है वो तैरने की तैयारी कर रहा हो, और उसको जो है ओलंपिक के पहले उसका सेलेक्ट हो गया कि आपको कंप्यूटराइज एग्जाम देना है, 100 सवालों का जवाब दीजिए और आप उसमें सिलेक्शन हो गए, तो आप 100 मीटर दौड़ोगे, 10 किलोमीटर दौड़ो, ये उस पर निर्भर कर रहा है। व्हाट इज दिस पिटी अबाउट इट, दिस एब्सोल्युटली नॉनसेंस, और ये बहुत ही, और खासतौर से कॉलेज ऑफ आर्ट जैसे संस्थान जो दिल्ली का एक प्रतिष्ठित भारत का एक प्रतिष्ठित सरकारी संस्थान है, उन्होंने ऐसा किया है, बहुत ही अफसोसजनक है।
और मैं इसका विरोध करने के लिए उनको मेल भी लिख चुका हूँ और इतने फोन लगा चुका हूँ, लेकिन आज तक कोई फोन ही नहीं उठाता वहां पे। मैं तो उससे बहुत ज्यादा परेशान हूँ। चलिए पलक, आप चिंता मत करिए, और दूसरी जगह के भी एग्जाम दिए होंगे आपने। थैंक यू सर एंड कॉन्ग्रेचुलेशन रमनदीप एंड पलक। रुचि जी प्लीज आगे का। Thank you. I would like to call upon Mrs. Alka Jha, Coordinator Kalakriti, for the words of thanks. Good afternoon, one and all present here. I feel immense pleasure to extend my gratitude on behalf of the Vaishnav Institute of Fine Arts and all those who have been directly and indirectly associated with Kalakriti 2020. First of all, I would like to thank our judges, first Mr. Sunil Shukla and Mr. Amit Kala and Ms. Diana Tomar for accepting our invitation and making this event successful. I would like to thank Dr. Upinder Dhar sir, our Honorable Vice Chancellor, for this guidance. I am also thankful to Dr. Santosh Dhar, FDSR, for her supporting to coordinate this event. I am thankful to Dr. Anu Kande for conducting this Kalakriti 2020. I am also thankful to Ruchi Agarwal. Her support is very well. And I thank all my colleagues and participants for making this competition successful. Thank you all. Thank you, Alka ma'am. Thank you once again to all of you, the guests and dignitaries. Thank you so much. Looking forward for more such enhancing and enriching sessions. Anu ma'am, ab aap batai aage. Should we conclude now? Yes, absolutely. Thank you, Sunil Shukla sir. Thank you, Amit sir. Thank you, Ruchi. And thank you, Alka ma'am, for joining us. Diana ma'am. Thank you all. Thank you, Sunil sir. Thank you, Amit. Have a nice day, sir. Thank you. Malwa ka ek karyakram khatam ho raha hai aur bina lunch ke ho raha hai, ye bada afsos hai na. Sir, hum apne gharon mein ab lunch karne wale. Sir, hamare aho bhagya hote jo aap yahan padhate aur hum bilkul Malwa ka aapko lunch karwate aur dinner bhi karwate. Aur raati bhi karwate. Nahi, Amit sir ne jaise kaha na ki aage hum kuch practically karenge. Abhi to ye hamara virtual hua hai aaj. But let's hope ki hum jaldi kuch plan kare. जी, थैंक यू सर, हैव अ नाइस डे, बाय। थैंक यू सो मच टू ऑल ऑफ यू, शुक्रिया। अनु मैम आपको बधाई एक बार फिर से, बहुत अच्छा रहा प्रोग्राम। आपको भी बहुत बहुत बधाई, बहुत अच्छे से कंडक्ट किया। थैंक यू मैम। अब हम लीव कर देते हैं मेरे ख्याल से। जी मैम, है ना? ओके, बाय बाय।